पाणीपाग विभाग पक्षर वर्तमान समय आसूची किछि बड़ सूचना। केन्द्रीय बंगोपसागर में सृष्टि होता लघुचाप प्रभाव में गत सप्ताह राज्य में प्राय सबु जिला गुड़िक वर्षा देखा मिलता। अदिनिया वर्षा जो राज्यर विभिन्न जिले में व्यापक धान फसल नष्ट होईछि। किंतु गत कालिठू राज्य में प्राय पाग मुख्यतः शुखिला रही बेले पाणीपाग विभाग आकलन मुताबक पुणी आसंता जनवरी मासरे एक लघुचाप सृष्टि होगाउछि। एपरिक एक पश्चिम प्रभाव में आसंता कालिठू राज्यर पश्चिम ओडिशा जिला गुड़िक वर्षा होबार संभावना रही पूर्वानुमान जारी कराଯାଇଛି। तेबे एही वर्षा आसंता 2 दिन धरी लागि रहिबो। केउ जिला गुड़िक एने चेतावनी जारी कराଯାଇଛି। ସେହି जिला गुड़िक कौन कौन एवं संपूर्ण रिपोर्ट टी कौन रही चलते देखा। किंतु ता आगुरु आपण माने वीडियो को लाइक करियंतु, ता सहित चैनल को सब्सक्राइब करी एही वीडियोटी आपण माने केउ जिल्लार देखुचंती निहाती गोटिए कमेंट कर जणांतु। राज्य में जारी रही शीत वर्षर लुचकाली खेल। पाणीपाग विभाग पक्षर मिलता ताजा सूचना अनुसार उत्तर और पश्चिम ओडिशा रे आसंता काली और 29 तारिख में हालुका वर्षा हो पारे। एने पुणी अदिनिया वर्षा को नहीं छानिया होइछि चाषी। सेपटे जनवरी प्रथम सप्ताह आउ एक लघुचाप वर्षा संभावना थिबा नहीं पाणीपाग विशेषज्ञ माने पूर्वानुमान कले। पश्चिमांचल प्रभाव में आसंता काली एवं परदिन हालुका वर्षा संभावना नहीं सोया पाणीपाग केन्द्र निर्देशक शरद चंद्र साहू गत 2 दिन पूर्व पूर्वानुमान करुले। आंचलिक भुवनेश्वर केन्द्र पक्षर जारी होता सूचना अनुसार राज्य में आसंता 28 तारिख नुआपड़ा, बलांगीर, सोनपुर, बरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर और सुंदरगढ़ जिला को वर्षा हो पारे। अंपटे 29 रु 30 तारिख मध्य राज्यर कलाहांडी, कंधमाल, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़ और केउंझर जिला को वर्षा होगा नहीं सतर्क सूचना जारी कर जिला गुड़िकर गोटे किंबा 2 स्थान में हालुका वर्षा हो पारे। ता सहित बिजुली घड़घड़ी होगा भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान जारी कराଯାଇଛି। अन्यपटे राज्य में बाकी अंचल गुड़िक पाग शुखिला 30, 31 और जनवरी 1 तारिख राज्य में पाग शुखिला अंपटे राज्य में बढ़े शीत घन कुहुड़ी के येलो वार्निंग अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग। नवरंगपुर, कलाहांडी, कंधमाल और बलांगीर जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी होइछि। एही सब जिला गुड़िकर गोटे किंबा 2 स्थान में घन कुहुड़ी एवं नहीं सतर्क सूचना जारी कराଯାଇଛି। 50 मीटर 200 मीटर मध्य भिजिबिलिटी बा दृश्यमान दूरता रहिबा नहीं सतर्कता कराଯାଇଛି। अपरपक्षे 3 तारिख दक्षिण पूर्व बंगोपसागर में एक घूर्णिबलय होबार संभावना रही। प्राथमिक आकलन अनुसार यह अधिक घनीभूत हो पारे। तेबे यार स्पष्ट आकलन वर्तमान समय करा जाय नाही। परवर्ती दिन मानकरे एने स्पष्टता आसीबो बोली पाणीपाग विशेषज्ञ माने एने सूचना प्रदान करिसंती।